पुण्यामध्ये लोकमान्य टिळक राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्काराच थाटामाटात वितरण झालं यावर्षी हा पुरस्कार इंडियन एक्सप्रेसचे माजी संपादक शेखर गुप्ता यांना जनार्दन त्रिवेदी यांच्या हस्ते देण्यात आला लोकमान्य टिळक हे लोकतंत्राचे पहिले व्याख्याते असे मी त्यांना मानतो असं मत काँग्रेसचे ज्येष्ठ नेते जनार्दन त्रिवेदी यांनी व्यक्त केलंय पुण्यात केसरी या वृत्तपत्राच्या एकशे पस्तीसाव्या वर्धापन दिनाचा सोहळा केसरीवाड्यात संपन्न झाला दरवर्षी प्रमाणे पत्रकारिता क्षेत्रात उत्तुंग कामगिरी करणाऱ्या व्यक्तींना लोकमान्य टिळक राष्ट्रीय पत्रकारिता पुरस्कार दिला जातो यावर्षी हा पुरस्कार इंडियन एक्सप्रेसचे माजी संपादक केशर गुप्ता यांना जनार्दन त्रिवेदी यांच्या हस्ते देण्यात आलाय सन्मान चिन्ह रोख रक्कम असे या पुरस्काराचे स्वरूप आहे अस्वस्थ समाज आणि वंचित घटकांना त्यांचे हक्क मिळवून देण्याकरता लोकमान्य टिळकांनी ब्रिटिशांशी लढा दिला संघर्ष हे त्यांचे व्रत मानून ते तळागाळातील घटकांसाठी काम करत राहिले ज्याला देश ओळखतो ज्या व्यक्तीचे ऋण या देशावर आहेत अशा व्यक्तीच्या नावाने पुरस्कार देणं ही अभिमानाची गोष्ट असल्याचे मत जनार्दन त्रिवेदी यांनी व्यक्त केलंय अस्वस्थ होने के बाद भी आने में मुझे लगता है कि अस्वस्थ समाज और अस्वस्थ व्यवस्था को सुधारने में इन लोगों को कितना संघर्ष करना पड़ रहा होगा तिलक जी का जब जन्म हुआ अठारह में उसके पांच साल बाद मोतीलाल नेहरू और मदन मोहन मालवी जी का जन्म हुआ था उसके तेरह साल बाद गांधी जी का जन्म हुआ था और उसके उन्तीस साल बाद कांग्रेस का जन्म हुआ था यानी करीब करीब तीन दशक बाद और जब कभी मैं उन्नीसवी शताब्दी के आखिर में और अठारहवीं शताब्दी के आठ वर्ष और बीसवीं शताब्दी के आठ वर्षों में यानी 1900 से लेकर 1908 में जो कुछ कहा और किया क्या देश उसी रास्ते पर नहीं चला है क्या उसी रास्ते पर चलना उसको सही नहीं लगा है और क्या आज भी उसी रास्ते पर चलने की जरूरत नहीं है किसी देश के सपने के लिए कोई इससे बड़ी चीज हो सकती है मैं स्वराज का अर्थ खाली अपना शासन नहीं मानता बहुत तो लोगों ने कहा है मैं उसमें एक नया शब्द जोड़ा करता हूं स्वराज का मतलब ही लोकतंत्र होता है जब अपना राज होगा तो एक आदमी का राज नहीं होगा ना आंदोलन से आजादी मिली सत्याग्रह से आजादी मिली तो लोकतंत्र तो उसमें शामिल है पहले से एक एक आदमी की कितनी भागीदारी शासन और राज में ये है यह स्वराज से पैदा होता है इसलिए मैं तिलक जी को लोकतंत्र का प्रथम व्याख्याता मानता हूं या कार्यक्रमाला विविध पक्षातील नेते, नागरिक मोठ्या संख्येने उपस्थित होते पुणे मेट्रोसाठी प्रतिनिधी रोहन गवळी ब्युरो रिपोर्ट जीवन न्यूज महानगराची लाईफलाईन पुणे